ये है हमारी सुजुकी बर्गमैन स्ट्रीट की एक लुक। इस पर हमने रैपिंग कराई हुई है और हेलमेट पे भी थोड़ी सी रैपिंग कराई है सेम इसकी। टायर हो रहे हैं दोनों चेंज, पीछे का टायर हो चुका है। इसका फ्रंट लुक है। और ये हमने लगाया हुआ है, और ये लगाया हुआ है एक टैटू स्टिकर, सॉरी टैटू नहीं स्टिकर। युवांश मान जा यार, छेड़ मत इसे, छेड़ मत से छोड़ दे इसे, छोड़ दिया। सीधा हाथ बंद नहीं रहते। तो दोनों टायर चेंज हो जाएंगे, फिर ये चलेगी मस्त। इसके जो पुराने टायर होंगे ना, उसमें ना मिट्टी भर के फूल उगा देंगे। वो देखे छोड़ने हम तो पुराने टायर। क्यों? तो चैन बांध के लटका के फूल लगा देंगे, उसमें यूज़ हो जाएगा उसका।